ये क्या कर रही हो आप? नेहा, आप ये क्या कर रही हो? मोबाइल चार्जर पे लगा रही हो? ओफो, ठीक नहीं है ये। अच्छा जी, बोलो नहीं डालती दादू मुंह में। बोलो दादू नहीं डालती मुंह में। इतना जोर, चल लग गया। वाह, इतने जोर से लगाया नेहा ने। नेहा तो बहुत कारीगर है। नेहा इधर मुंह करो ना। लो, अब दादा का फ़ोन भी आ गया। दादा का फोन आ गया। बोलो हेलो दादा, आ जाओ, आवाज़ दो। दादा, बोलो आ जाओ दादाजी। ख़राब हो जाना है ये, ख़राब हो जाना है, ख़राब हो जाना है ये। दादू ने कहना मेरा मोबाइल ख़राब कर दिया नेहा ने। इतना ज़ोर ना लगाओ। बस करो अब। ये खराब करवाना है किसी दिन खाना। दादा, दादा ने आवाज दी तुझे? क्या नेहा? नेहा बोला दादा ने? दादा, दादा, हेलो क्या? बोलो हेलो, आ जाओ दादाजी। दादी की आवाज नहीं आती? उफ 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 उफ, बस करो नेहा, अब बस करो, कितनी बार करना है इसको? नहीं अब नहीं देना, नहीं देना, खराब हो जाएगा। नेहा किसी को कॉल हो गई है, इधर दिखाओ मुझे किसका नंबर डायल कर दिया। चाचू का। बंद करो इसको। चलो हो गया बंद। दादू के मोबाइल ख़राब हो जाने नेहा।